नमस्कार, स्वागत है आपका मैथ्स मैजिक पे। तो दोस्तों चलते हैं, आज हम लोग जानते हैं डेली की पीवाईक्यू क्वेश्चंस आप लोग का होता है, जो कि मोस्ट ग्रुप डी में पूछा गया प्रश्न है। क्विकली सॉल्व के साथ आप लोग किया जाता है, जो कि आप लोग सेशन अटेम्प्ट कर लिए होंगे तो आप लोग को पता चल गया होगा। ठीक है, क्लास नंबर ये 32 है और बाकी बात शिफ्ट आपका ये दूसरा है। 2 सितंबर को जो पूछे गए थे शिफ्ट नंबर 2 में, और बाकी बात जितने भी प्रीवियस में पूछे गए थे 2022 में जितने भी पिछले पूछे गए थे 2 सितंबर से ठीक पहले सब टोटल पीवाईपी करवा दिए गए हैं। आप लोग अभी तक सेशन अटेम्प्ट नहीं किए हैं तो जाके कर लीजिए, बहुत ही एक लाइनर में हल आप लोग को मिल जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। ठीक है, तो आप लोग जुड़ जाइए। तो जुड़ने के बाद आप लोग लाइक जरूर कर दीजिएगा, और जो जो न्यू बच्चे हैं उसके पास सब्सक्राइब करके और ये सब फॉर्मेलिटी आप लोग निभा दीजिएगा। आप लोग समझदार ऑलरेडी हैं ही। ठीक है, चलते हैं सीधे प्रश्न की ओर। एक नंबर प्रश्न देखिएगा, 2 सितंबर 2022 सेकंड शिफ्ट, ये पता होनी चाहिए आपको। ठीक है, पहला नंबर प्रश्न चलते हैं। ये विभाजकता का प्रश्न है मेरे दोस्त, और ये प्रश्न बार बार पूछे जाएंगे, समझ गए। नहीं विश्वास है तो एनटीपीसी का आंसर क्या आएगा ना, तब लेके आऊंगा आप लोग के सामने, तब बताएंगे कि ये प्रश्न कितने बार पूछे जाते हैं। बहुत बार विभिन्न एग्जाम्स में पूछे गए हैं और पूछे जाएंगे। क्या बोला जा रहा है कि एक संख्याएं दिया गया था और बोला गया था कि ये 8 से विभाज्य है। तो ये जो y का जो दुहाई अंक पे जो y है, इसका वैल्यू क्या रखे जो 8 से पूरी तरह ये कट जाए, यानी 8 से भाग पूरा पूरा लग जाए। ठीक है, तो जो बच्चा विभाजकता का नियम पता है वो तो बिना पेन उठाए इसको करके यहाँ से निकल जाएगा। लेकिन जिसको विभाजकता का पता नहीं है वो तो यही करेंगे भाई साहब, 64 84 y 6 से भाग देंगे, 8 8 64, फिर ऐसे करेंगे और आपका सिलेक्शन नहीं होगा, मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले विभाजकता का नियम आपको कहीं ना कहीं पता रहना चाहिए कि आखिर विभाजकता का नियम है क्या। तो कोई भी संख्याएं 8 से विभाज्य है, कोई भी संख्याएं, एक बार संख्याएं मैं लिख लेता हूँ, कोई भी संख्याएं मेरे दोस्त 8 से विभाज्य है। तो विभाजकता का नियम क्या कहता है? विभाजकता का नियम कहता है कि कोई भी संख्या यदि 8 से विभाज्य है ना, तो उस संख्या का इकाई जो 3 लास्ट डिजिट है वो 8 से विभाज्य होगा। साफ साफ मतलब कि यानी 4y6 यदि 8 से विभाज्य है तो ये पूरी संख्या चाहे यहाँ से 1 लाख संख्या क्यों ना हो वो पूरी तरह विभाज्य हो जाएगा। ठीक है, तो y का मान मिनिमम क्या रखे, न्यूनतम क्या रखे, यदि यहाँ जीरो रखते हैं, y का वैल्यू यदि हम जीरो रखते हैं मेरे भाई, तो क्या ये 8 से डिविजिबल हो पाएगा? कभी नहीं होगा। 8 पंचे 40, 6 से बच गया। यदि 1 रखते हैं तो हाँ, यदि y का वैल्यू आप 1 रखते हैं तो 8 पंचे 40, 8 दूनी 16, 100% आपका कट जाएगा, यानी y का मिनिमम वैल्यू जो होगा मेरे दोस्त वो आपके पास 2 होगा। समझ गए। इसीलिए विभाजकता का नियम हम लोग क्यों पढ़ते हैं? क्योंकि मिनटों का खेल सेकंडों में कर देता है, चुटकियों में कर देता है, इसलिए विभाजकता का नियम नहीं पढ़े हैं तो आप लोग विभाजकता का नियम कीजिए। बाकी बात 1 नंबर आप लोग खोने के लिए यदि नहीं है और नहीं आप लोग तैयारी करना चाहते हैं, विभाजकता का नियम नहीं देखना चाहते हैं, तो एक क्वेश्चन आपका छूटने वाला है, बधाई हो। ठीक है, तो आप लोग सबसे पहले जाके विभाजकता का नियम ऑलरेडी क्लास करवा चुके हैं या कहीं से भी आप लोग विभाजकता का नियम पढ़ लीजिए। ठीक है, जिससे हो कि आपके क्वेश्चन छूटने के चांसेस ना के बराबर। ठीक है, चलते हैं दूसरा नंबर प्रश्न पे। एक नियमित बहुभुज था, ठीक है, उसके आंतरिक कोणों का योग उसके बाहरी कोणों का योग का 200% है, 200% अधिक है। तो बहुभुज के प्रत्येक आंतरिक कोणों का माप x डिग्री है, तो ये कितने आंतरिक कोण कितने डिग्री होगा ये आपको बताना। ठीक है, बहुभुज किसे कहते हैं? आप सबसे पहले ये बात होना चाहिए ना पता मेरे भाई कि बहुभुज आप किसे कहते हैं? जिसमें कि भुजाओं की संख्या अनंत हो उसे तो आप बहुभुज कहेंगे। ठीक है, और ये बात आप भी जानते हैं कि बहुभुज बहुभुज चाहे कितना भी भुजाएं हो उसमें, बहुभुज का बाहरी कोण जो होता है मेरे दोस्त, बाहरी कोण जो होता है ना, बाहरी कोणों का योग जो होता है, कोण का योग, बाहर कोण का योग जो हो जाता है ना, वो 360 डिग्री होता है। चाहे उसकी भुजाएं कितनी हो, कोण उसमें कितना निर्मित होता हो, लेकिन बहुभुज के हम इतना जानते हैं कि बाहरी कोणों का योग 360 डिग्री होता है। ठीक है, ये बात तो आप लोग भी जानते होंगे। तो बोला गया है कि इसका बाहरी कोणों के योग से 200% अधिक है। कौन? इंटरनल कोण, इंटरनल मतलब आंतरिक कोण। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं आंतरिक कोण, और ये मेरा हो गया बाहरी कोण। बाहरी कोण तो हम जानते हैं 360 डिग्री होता है बाहरी कोण, और आंतरिक कोण का, बाहरी कोण का 200% अधिक है। तो 200% अधिक का मतलब यदि 360 का 200% हम निकालेंगे मेरे दोस्त, तो 200% यानी दुगुना 720, और 720 अधिक है ना, तो यानी 360 इसमें ऐड होगा, तो क्या हो जाएगा 1080, यानी कि अंदरूनी जो इसका टोटल एंगल का योग होगा कितने होगा 1080 डिग्री। समझ गए यहाँ से? कोई दिक्कत नहीं है, यानी कि इंटरनल कोणों का योग जो होगा 1080 डिग्री होगा। समझ गए? तो यानी इंटरनल कोण का योग आप बहुभुज में कैसे निकालते हैं? कैसे निकालते हैं यही तो पूछना चाह रहे हैं। बहुभुज का इंटरनल कोण क्या होता है? 2n-4 इंटू 90 डिग्री। ठीक है, और प्रत्येक यदि कोण निकालना हो तो n से भाग देंगे, यानी कितनी भुजाएं हैं n से भाग देंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ n से भाग ना देके कितनी भुजाएं हैं
हम ये निकाल लेते हैं, ठीक है। उस बहुभुज का आंतरिक कोणों का योग 1080 है, तो उसमें कितनी भुजाएं निर्मित होगी, यहाँ से हमको पता चल जाएगा मेरे भाई। तो यहाँ से निर्मित कोण कितना हो रहा है 1080, अरे यही तो होगा, यही तो आंतरिक कोणों का योग का फॉर्मूला होता है ना आपके पास, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ चला गया 9 से 9 एका 9, 9 दूनी 18, 12 चला गया ना। तो 2n-4 इक्वल टू 12, ठीक है। तो 2n बराबर 16 और n बराबर 8, यानी भुजाओं की संख्या कितनी है, भुजाओं की संख्या कितनी है, 8 है। भुजाओं की संख्या कितनी है, 8 है। तो बस सिंपल कुछ नहीं करना है, कितने टोटल योग जो थे, इंटरनल कोण के योग जो थे आपके पास 1080 थे, जितनी भुजाएं हैं इससे आप भाग दे दीजिएगा। प्रत्येक इसका जो डिग्री एंगल आएगा, जैसे मान के चलिए एक सपोजिटेड 4 डिग्री, चार चार कोण मान लिए, चतुर्भुज मान लिए, तो यही तो इंटरनल एंगल खोज रहा है ना, यही तो इंटरनल एंगल खोज रहा है ना। तो 8 से भाग दीजिएगा तो 8 का 8 हो जाएगा, 8 का 24 हो जाएगा, 8 पंचे 40 होगा, यानी 135 डिग्री प्रत्येक कोण जो होगा, इंटरनल कोण का जो होगा, प्रत्येक कोण का 135 डिग्री होगा, ठीक ना। तभी तो 8 कोण का योग आपका 160 होगा, यदि 135 गुना यदि आप 8 करते हैं तभी तो 1080 के बराबर आपका हो जाएगा, इंटरनल कोणों का योग के बराबर हो जाएगा। समझ गए आप लोग, ठीक है, कोई परेशानी नहीं है। तो इंटरनल कोणों का योग 135 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ये ज्ञात रहना चाहिए, बहुभुज बाह्य कोणों का योग 360 डिग्री होता है, कोई भी परिस्थिति में कितनों भी उसमें भुजाएं, ठीक है। इंटरनल कोण आपको निकालना, इंटरनल कोण का योग निकालना है तो 2n-4 और 90 डिग्री से आपको गुना कर देना है। बाकी बाद ये इंटरनल कोण प्रत्येक निकालना है तो n से भाग देना, जैसे कि हम आपको यहाँ पे बताए, ठीक है। तो इसी प्रकार आप लोग इसको सॉल्व कीजिएगा। चलते हैं आगे की ओर। तीसरा नंबर प्रश्न देख लीजिएगा, ये अर्धगोले पात्र में, यानी कि एक अर्धगोला था, अर्धगोला कहीं ना कहीं इस रूप में होता है ना, आप लोग जानते होंगे। ये अर्धगोला था, इसकी त्रिज्या दिया गया था 7 सेंटीमीटर। ये इसकी त्रिज्या, त्रिज्या आप किसे बोलते हैं, सेंटर से परिधि के बीच की दूरी तो ही तो आप त्रिज्या बोलते हैं, ये 7 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो आपको बताना है कि 7 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्धगोले में इसमें पानी कितना आ सकता है। यदि हम इसमें पानी रखें तो पानी इसमें कितना आ जाएगा, कितना सेंटीमीटर क्यूब में आ जाएगा, यानी कि साफ साफ हम ये ज्ञात कर सकते हैं यहाँ पे, यदि इसका आयतन पता चल जाए तो पानी का वैल्यूम हमको ज्ञात हो जाएगा, ठीक है। तो अर्धगोले का आयतन क्या हो जाता है, 2/3 पाई आर क्यूब। अरे यही तो होता है, जब गोले का आयतन 4/3 पाई आर क्यूब हो सकता है तो अर्धगोले का 2 से भाग देंगे तो 2/3 पाई आर क्यूब हो जाएगा। होगा कि नहीं होगा, जी जरूर होगा। तो यानी 2/3 पाई, पाई का वैल्यू 7 दिया गया, 22/7 आर क्यूब, मतलब कि आप 7 का क्यूब कर दीजिए या 7 को 3 बार कर दीजिए मल्टीपल, बात एक ही है, ठीक है। यहाँ से चला गया। एक सपोज डेट करिए, देखिए ये तो आपका दशमलव में है ना, टोटल आंसर आपका दशमलव में है। तो यहाँ दशमलव लेने के लिए कैलकुलेशन करना पड़ेगा, समय जाएगा, तो ऐसा कीजिएगा नहीं, इसको लगभग में मान में आप 7 कटा दीजिए, ठीक है। ठीक है, यहाँ हम 7 लाए, 7 से अधिक होनी चाहिए, यहाँ पे 7 से अधिक होना चाहिए, ठीक है। लेकिन हम 7 एक लगभग में माने कि जो भी आंसर होगा, जो भी मेरा इसका उत्तर आएगा, इससे थोड़ा अपर में होगा, ठीक है। तो क्या आ गया यहाँ से 2 और 7 पे पावर क्यूब, 7 पे पावर क्यूब क्या हो गया, 343 होता है ना। इसको 2 गुना कर दीजिएगा, 3 दूनी 6, 4 दूनी 8, 3 दूनी 6, यानी 686 से जो है थोड़ा सा अपर जाएगा सेंटीमीटर क्यूब में, ठीक है। 686 से ऊपर कौन, 616 ये तो नहीं हो सकता, 154 ये तो और नहीं, ये तो बहुत ही चला गया। तो एक ही ऑप्शन आपके पास निकल के आ रहा है, 2 इज करेक्ट आंसर, ठीक है। इस प्रकार प्रश्न में आप ये सस्पिशन में होंगे या ये कंफ्यूज में होंगे कि ठीक है, मान के चलिए इसमें ऑप्शन मेरा ये दे दिया, कहीं भी ऑप्शन हमको लगभग में देता तो मेरे दोस्त ये जो प्रश्न पूछा गया है ये पीवाईपी प्रश्न है, ठीक है। और क्वेश्चन जो सेट किया जाता है ना, तो वो इसी अनुसार देख के सेट किया जाता है कि ज़्यादा परेशानी ना हो और जल्दी से जल्दी हो, और जो स्टूडेंट दिमाग ना लगा सके वो कैलकुलेशन में फंस जाए, ठीक है। वो जानबूझ के ऐसा करता है, लेकिन ऐसा करना नहीं है, लगभग में भी मान निकाल के आप यहाँ पे आंसर दे सकते थे, ठीक है। समझ गए, चलते हैं चौथे नंबर प्रश्न की ओर, ठीक है। ये आपका त्रिकोणमिति का प्रश्न है, ये आप लोग देख सकते हैं। बोला गया 20 + 20 tan स्क्वायर ए बेटे 50 + 50 कॉट स्क्वायर ए का मान क्या होगा, ये आपको बताना है। चाहे तो आप ए का वैल्यू भी सेटिस्फाई कर सकते हैं, ए का वैल्यू भी कुछ रख सकते हैं, चाहे एंगल में रख सकते हैं, और ए का वैल्यू रख के यहाँ पे भी यदि एंगल में रख के बराबर हो जाए तो अच्छी बात है, ठीक है। तो इसको हम डायरेक्ट सॉल्व मेथड से सॉल्व करेंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो 20 कॉमन है दोनों में, 20 हम कॉमन ले लिए, तो क्या बचेगा, 1 + tan स्क्वायर बचेगा ना, ठीक है। इसी प्रकार नीचे हम 50 को कॉमन ले लेते हैं, तो 1 + कॉट स्क्वायर ए। अरे क्या बचेगा या नहीं बचेगा, यानी कि साफ साफ यहाँ से हम देखें मेरे दोस्त, तो यहाँ 0 से 0 यदि कटेगा, कुछ भी नीचे आंसर आएगा तो 4/5 से ये स्टार्टिंग होगा, ठीक है। सॉरी 2/5 से स्टार्टिंग होता है, 2/5 तो ठीक है, ये क्या है, ये नहीं हो सकता, 5/2 ये भी नहीं हो सकता, ठीक है। अब 2 ऑप्शन आपके पास बचा है, 50% मामला आपका बचा, ठीक है।
वन प्लस टेन स्क्वायर थीटा क्या हो जाता है? अरे वन प्लस टेन स्क्वायर थीटा क्या हो जाता है मेरे दोस्त? अरे ये पढ़े होंगे ना आप फॉर्मूला में, टेन स्क्वायर थीटा प्लस वन बराबर सेक स्क्वायर थीटा सेक स्क्वायर थीटा हो जाता है। ठीक है, इसी प्रकार को वन प्लस कॉट स्क्वायर थीटा जो आप लिखिएगा कोसेक स्क्वायर थीटा हो जाता है। ठीक ना, तो इसी प्रकार वन प्लस टेन स्क्वायर थीटा क्या हो जाएगा? सेक स्क्वायर थीटा। अरे होगा कि नहीं होगा? ठीक है, सेक स्क्वायर है। इसी प्रकार वन प्लस कॉट ए को आप क्या लिख सकते हैं? कोसेक स्क्वायर ए। ठीक है, लिख सकते हैं ना। तो यहाँ से टू बेटे फाइव चला गया ना, टू बेटे फाइव चला गया। और सेक स्क्वायर ए यानी कि सेक स्क्वायर थीटा और बेटे कोसेक स्क्वायर थीटा बराबर टेन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से क्या आ गया आपके पास? टेन स्क्वायर ए। तो इसका वैल्यू आपके पास साफ साफ निकल के आ रहा है, 2/5 टेन स्क्वायर ए वन वैल्यू इज करेक्ट आंसर। समझ गए? ये तो आप इस मेथड से नहीं बनाना चाहते हैं तो ए का वैल्यू आप कुछ भी पुट कर सकते हैं, 30 डिग्री, 60 डिग्री, 90 डिग्री, समझ रहे हैं ना। तो ये कोई भी वैल्यू यहाँ से ए का मान पुट कर दीजिएगा, इसी में वैल्यू जो यहाँ पुट किए हैं इसी प्रकार यहाँ भी पुट करने के बाद जो आंसर दोनों में सॉल्व हो जाए, प्रूव्ड हो जाए, वही आपका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, तो ये आपका मेथड से है, आप लोग देख लीजिएगा, जिस तरह आपको आसान हो उस तरह आप कर सकते हैं। ठीक है, वैल्यू पुट भी इसमें चल सकता है। चलते हैं 5वां नंबर प्रश्न की ओर। यदि 1.6 अनुपात 0.6 समानुपात 0.6 अनुपात, क्या मतलब है इसका? मतलब कि ये दोनों का जो अनुपात होगा ना, ये दोनों के अनुपात के बराबर होगा। समझ गए? यानी ये अनुपात और ये अनुपात बराबर, समानुपात तो यही होता है ना कि ये अनुपात और ये अनुपात आपका बराबर होगा। ठीक है, जैसे 1.6 अनुपात मतलब इसको भागा में भी दे सकते हैं आप, बराबर 0.6 बेटे एक्स। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। तो यहाँ से आप 0 0 इसको दशमलव एक अंक के बाद है, दोनों उड़ा सकते हैं। तो यहाँ से 16x बराबर क्या आ जाएगा? 6×6 = 36 यानी 3.6 आ जाएगा ना। ये 36 बेटे 10 भी आप लिख सकते हैं इसको। तो यहाँ से x बराबर क्या आ जाएगा? 36 और बेटे 160 आ जाएगा ना। तो अब क्या करें? तो 36 से 160 से भाग देंगे यदि 36 में, ये तो पॉसिबल है नहीं ना, तो दशमलव एक देना होगा, दशमलव का काम एक जीरो होता है आना। तो यहाँ से आ जाएगा तो कितना आ जाएगा? 16 दूनी 32, 16 48 तो नहीं जाएगा, 16 दूनी 32, 0.2 से स्टार्ट है, 0.2 ये भी हो सकता है, ये तो नहीं हो सकता है, 0.0.2 हो सकता है। ठीक है, तो 16 दूनी 32 जाएगा, 320 यानी कि 40 बचेगा यहाँ, यानी बोल सकते हैं 400 बचेगा आपका जो शेष बचेगा। तो 16 48 तो नहीं जाएगा, 16 दूनी 32 फिर से जाएगा, यानी 0.22 आ जाएगा, 0.22 ये भी नहीं हो सकता, 0.22 यही करेक्ट आंसर, ऑप्शन नंबर 3 इज राइट आंसर आपका। समझ गए आप लोग? 0.225 इज करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। समझ गए आप लोग? ठीक है, तो कुछ मत करना, वैल्यू बराबर कर देना, साफ साफ बोला जा रहा है इसका अनुपात बराबर है। ठीक है, चलते हैं आगे की ओर बिना कुछ लेट किए विलंब किए। ठीक है, सेशन पसंद आ रहा है मेरे दोस्त तो सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, जिससे कि मैक्सिमम बच्चे तक आपका ये पहुंच जाए और उसके तैयारी में थोड़ा सा और जाना जाए। ठीक है, हरीश ने 520 रुपये में एक वस्तु खरीदी और उसे 30% के हानि पर रेणु को बेच दिया। ठीक है, इस राशि से हरीश ने एक अन्य वस्तु खरीदी और उसे 55% लाभ पर बेच दिया। तो बताइए हरीश का कुल लाभ प्रतिशत कितना होगा? ठीक है, 520 रुपया में एक वस्तु खरीदा था हरीश ने, इसको 30% हानि पर रेणु के पास बेच दिया। समझ गए? 30% हानि के पास रेणु के पास इसको बेच दिया। ठीक है, और इस राशि से हरीश ने एक अन्य वस्तु खरीदा और उसको जो बेचा ना 55% प्रॉफिट पर बेच दिया। समझ गए? 55% प्रॉफिट पर बेच दिया। तो अब बताना है आपको हरीश का कुल लाभ प्रतिशत कितना हुआ। जब कुछ कुल लाभ प्रतिशत हमको निकालना है मेरे दोस्त, ये रुपया का क्या काम है। ये रुपया नहीं भी दिया रहता तो कोई दिक्कत नहीं है, ये रुपया आपको सस्पिशन करने के लिए दिया गया है। ठीक है, तो ध्यान से प्रश्न को पढ़ के और ध्यान से उत्तर देना है। जैसे ए बी फॉर्मूला तो आपको पता होगा, ए प्लस बी और ए बी 100। ठीक है, ये प्लस माइनस चिन्ह में परिवर्तन हो सकता है। तो पहले लाभ कितना हुआ था? लाभ कितना हुआ? 55%। हानि कितना एक पे हुआ? 30%। प्लस माइनस माइनस 55 और गुना 30 और बेटे 100। ठीक है, तो यहाँ से 25 हो जाएगा, ये माइनस में चले जाएगा, तो ये 0 0 चला गया, 5 तिया 15, 5 तिया 15 एक 16 यानी 16.5 हो जाएगा। 25 में यदि मान के चलिए 16 जाएगा तो 9 बचेगा, लेकिन 9 नहीं है, हाफ कम हो जाएगा, यानी 8.5% इज राइट आंसर। समझ गए आप? 8.5 इज राइट आंसर, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, इसी प्रकार ये यदि रुपयों में पूछता तब हम रुपया का वैल्यू निकालते, लेकिन ये परसेंटेज में दे रहा है, दोनों परसेंटेज आपका लाभ हानि है, तो रुपया का हमको कोई मतलब नहीं है, डायरेक्ट हम यहाँ से भी उत्तर दे सकते हैं। समझ गए? ठीक है, चलते हैं आगे 7वां नंबर प्रश्न पे। आप लोग देख लीजिएगा, इस तरह प्रश्न आए ना तो रुपया का इसको इग्नोर कर देना है आपको। रुपया का परसेंटेज को 2% ऑलरेडी दिया हुआ है, डायरेक्ट हम क्यों ना इसी पे निकाल लें, है ना। ठीक है, चलते हैं 7वां नंबर प्रश्न पे। ये रेशियो का है प्रश्न, है ना, ये अनुपात का है, आप लोग कीजिएगा।
ए अनुपात बी था, कितना था 7:9। बी अनुपात सी था, कितना था 15:7। तो इसमें दोनों में से कॉमन क्या चीज़ है, क्या चीज़ कॉमन आपको नजर आ रहा है, तो जी हाँ बी भी कॉमन आ रहा है। तो क्या बी का रेशियो भी बराबर है, जी नहीं, तो इसको बराबर करना, क्योंकि जब बी दोनों बराबर है ऊपर में तो इसका रेशियो भी बराबर आना चाहिए। तो बराबर करने के लिए इसको मल्टीपल करना होगा क्रॉस का, ठीक है। सॉरी यहाँ पे 9 आ जाएगा ना, उल्टा मल्टीप्लाई करना, जैसे कि 9 15 है, 15 को इधर से 9 को, तभी तो बराबर होगा ये। तो 15 सत्ते 105, ये 135 हो जाएगा। इसी प्रकार 9 सत्ते 63 हो जाएगा। तो इसका सिंपल वैल्यू में लिखिएगा, तो किससे कट रहा है तीनों संख्या, 3 से कट रहा है, 3 तिया 9, 3 पचे 15, 3 चौक 12, 3 पचे 15 और 3 दूनी 6, 3 एका 3, यानी 35 45 21 के अनुपात में आपका ये एबीसी का रेशियो आ जाएगा। 35 35 45 21 35 45 21, सी नंबर इज करेक्ट आंसर, ऑप्शन नंबर सी। समझ गए। तो सिंपल है, बहुत ही इजी प्रश्न है, आप लोग इजीली कर सकते हैं, ठीक है। 8वां नंबर प्रश्न आप लोग कीजिएगा। और एक बात याद रहे मेरे दोस्त, टोटल 20 प्रश्न है आप लोग का। कितना प्रश्न आप लोग ने सही किए, कितना प्रश्न गलत किए, ये लोग कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा। इससे होगा, या कमेंट सेक्शन में आप नहीं बताना चाहते तो आप अपने कैलकुलेशन करके ये जरूर रख लीजिएगा कि 20 में कितने प्रश्न है, क्योंकि ये पीवाईपी क्वेश्चन है, इससे आप भाग नहीं सकते हैं। समझ गए, इससे आप भाग नहीं सकते हैं। यदि 20 में आपका 15 प्रश्न सही हो रहा है, तो कहीं ना कहीं इसका मेकअप आपको करना होगा मेरे दोस्त, इससे आप छुटकारा नहीं पा सकते हैं, है ना। ठीक है। तो ये पीवाईपी प्रश्न पूछा गया और इसी प्रकार प्रश्न पूछा जाएगा आपसे, ठीक है। तो क्या पूछा जा रहा है कि एक घनाभ का पृष्ठ क्षेत्रफल कितना है, जिसकी लंबाई 6 है, चौड़ाई 7 है और ऊंचाई 8 है, ठीक है। एक घनाभ है आपके पास, एक घनाभ है आपके पास, हम घनाभ को बना लेते हैं एक बार। ये आपके पास घनाभ है, ठीक है। इसकी लंबाई दिया गया था 6, इसकी चौड़ाई दिया गया था 7 और इसकी ऊंचाई दिया गया था 8, ठीक है। तो इसका टोटल जो होगा पृष्ठ क्षेत्रफल कितना होगा, तो पृष्ठ क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, यानी कि जैसे कुछ मत कीजिए, आप अपने रूम को ही एग्जाम्पल में मान सकते हैं, ठीक है। यदि आपके रूम का हमको कुल पृष्ठ क्षेत्रफल निकालिए, पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना, तो क्या कीजिएगा आप, यानी कि 2 बार लंबाई और चौड़ाई, यानी कि दोनों दीवार साइड में, ठीक है। इसी प्रकार 2 बार चौड़ाई और ऊंचाई हो जाएगा, क्योंकि ऊंचाई 2 बार है। इसी प्रकार 2 बार आपका ऊंचाई और लंबाई हो जाएगा, ठीक है। ठीक है, यहाँ तक समझ गए, यानी कि 2 बार ऊंचाई 2 बार लंबाई, अपने दीवार को भी देख सकते हैं ना। इसी प्रकार 2 से कॉमन ले लेंगे, एल बी प्लस बी एच प्लस एल एच, समझ गए। ये तो क्षेत्रफल हो गया आपका। तो 2 हो गया, एल बी कितना है आपके पास, एल बी को मल्टीप्लाई कीजिएगा, तो एल बी यही है ना, एल आपका ये है, यानी एल बराबर 6 है, बी बराबर 7 है और एच बराबर 8 है। तो एल बी 42, बी एच 56 और एल एच 48, ठीक है। इसी प्रकार को इसको योग कीजिएगा, 8 से 14 2 16, 1 हो गया, 5 4 9 1 10 4 14, यानी 186 मल्टीपल 2 की कर दीजिएगा, 6 दूनी 12 के 2, 1 हो गया, 4 दूनी 8 1 9 2 1 2, यानी 292 सेंटीमीटर स्क्वायर का, क्योंकि एरिया पूछा गया है ना, तो सेंटीमीटर स्क्वायर में एरिया आ जाएगा आपका 292 सेंटीमीटर स्क्वायर। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर ए, समझ गए, ठीक है। तो यानी टोटल एरिया पूछ रहा था कि यानी 2 लंबाई, ये दोनों लंबाई हो गया, 2 चौड़ाई हो जाएगा, 2 चौड़ाई, 2 ऊंचाई हो जाएगा, सब में 2 2 हो जाएगा, समझ रहे हैं ना, सब में 2 2 हो जाएगा। टोटल एरिया पूछ रहा है, तो एरिया आप निकाल सकते हैं इजीली, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलते हैं 9वां नंबर प्रश्न की ओर। ये प्रश्न आप लोग कीजिएगा, ये भी प्रश्न पूछे जाते हैं बार बार मेरे दोस्त, ये प्रश्न में बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। कंफ्यूज क्या क्या हो जाते हैं, सिर्फ एक अंक के लिए कंफ्यूज, क्या उसको शामिल करना, लास्ट जो बच रहा है उसको शामिल करना है अथवा नहीं करना है, तो ए टू जेड सब्सक्रिप्शन खत्म हो जाएगा, तो आप लोग ध्यान से देखिएगा, ठीक है। 4 घंटियां थे, 4 मिनट में बज रहा है, 8 मिनट में, 12 मिनट में और 24 मिनट के अंतराल पर बजती है। पहला घंटी 4 मिनट में बजती है, दूसरा घंटी 8 मिनट में बजती है, तीसरा घंटी 12 मिनट में बजती है, चौथा घंटी 24 मिनट में बजती है। और दोपहर 12 बजे ये स्टार्ट किया गया था, बजना शुरू हुआ था दोपहर 12 बजे, ठीक है। दोपहर 12 बजे स्टार्ट हुआ था बजना, और अगले 4 घंटे में कितनी बार चारों घंटियां एक साथ बजेगी, मतलब कि 4 घंटे तक हमको बजाना है, यानी कि यूं बोल सकते हैं कि 12 4 16, यानी कि 4 बजे तक हमको बजाना है। और 4 बजे जो बजेगा, 4 बजे जो बजेगा आपका घंटी जो बजेगा, उसको भी शामिल किया गया है, ठीक है। तो हम ये पूछना चाहते हैं मेरे दोस्त कि 4 मिनट में बज रहा है, 8 मिनट में बज रहा है, 12 मिनट में बज रहा है, 24 मिनट में बज रहा है, तो चारों घंटियां एक साथ कितने मिनट में बजेगा, ये आपको बता सकते हैं। अरे बता सकते हैं ना, बता सकते हैं। यदि एक घंटी 4 मिनट में बज रहा है, दूसरी घंटी 8 मिनट में, तीसरी घंटी 12 मिनट में, चौथी घंटी 24 मिनट में, तो आप ये बता सकते हैं ना कि कितने मिनट में चारों एक साथ बजेगा। तो यानी कहीं ना कहीं इसका आप एलसीएम ले लीजिए, तब पता चलेगा कि हाँ इतना मिनट में चारों एक साथ बजेगा। तो इसका एलसीएम क्या हो जाता है, तो एलसीएम वही होगा जो ये चारों संख्याओं से भाग लग जाए। तो इसमें से सबसे बड़ा वाला हो सकता है, क्या 24 चारों संख्या से भाग लग रहा है, जी हाँ 100% लग रहा है, तो यही एलसीएम को, एलसीएम निकालना नहीं है आपको,
4 8 12 16 निकालना नहीं है, निकालिएगा तो बहुत लेट हो जाइएगा आप लोग, ठीक है। तो एलसीएम यही हो गया, बड़ी से बड़ी वो संख्या जो दी गई संख्या से पूरी तरह विभाज्य हो जाए, उसे ही एलसीएम आप लोग करते हैं। यानी कि आप बोल सकते हैं और आप ये भी बता सकते हैं कि गुरुजी 24 मिनट में ये घंटियां एक साथ बजे, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। 24 मिनट में घंटियां एक साथ बजेगी। कितना हमको बजाना है, तो हमको बजाना है 4 घंटे बजाना है। 4 घंटे मतलब, अरे 4 घंटे मतलब 240 मिनट, है ना। 4 घंटे मतलब इसको यदि 60 से गुना कीजिएगा 240 मिनट तो आएगा। 240 मिनट, टोटल 240 मिनट है। 240 मिनट में कितना बार बजेगा, और हम जानते हैं 24 मिनट में एक बार बजता है, तो टोटल 10 बार बज जाएगा। समझ गए, तो 10 बार इज करेक्ट आंसर, ऑप्शन नंबर डी इज राइट आंसर। समझ गए, ठीक है। तो आपको सबसे पहले ये ज्ञात करना होगा मेरे भाई, सबसे पहले आपको ये ज्ञात करना होगा कि कितने मिनट में एक साथ बजेगा। जितने मिनट में एक साथ बजेगा और जितने मिनट के लिए बजाना है तो उससे डिवाइड कर दीजिएगा, उससे पता चल जाएगा। यानी कि 24 मिनट में एक साथ बजेगा, ठीक है। 24 मिनट में एक साथ बजेगा, टोटल 240 मिनट हमको चलाना है, तो 10 बार ऑटोमेटिक है ना, 24 को 10 बार गुना कीजिएगा 240 के बराबर आ जाएगा, ठीक है। चलते हैं आगे प्रश्न की ओर। 10 नंबर प्रश्न कीजिएगा आप लोग। बोला जा रहा है संजय अपने बेटे से 25 वर्ष बड़ा है, अच्छी बात है, और संजय की पत्नी की उम्र 65 वर्ष है। यदि इन परिवार के तीनों सदस्यों की औसत आयु 58 वर्ष है तो पुत्र की आयु ज्ञात कीजिए। पुत्र की आयु क्या होगा, तो पुत्र की आयु हमको पता नहीं है, पुत्र की आयु आप एक्स मान लीजिएगा, ठीक है। यदि पुत्र की आयु एक्स है तो पिता की आयु क्या हो जाएगा, तो यानी पिता पुत्र से 25 साल बड़ा है तो एक्स प्लस 25, है ना। यदि पुत्र की आयु एक्स साल है, इससे 25 साल बड़ा है तो एक्स प्लस 25 तो आप लिख सकते हैं। और पत्नी की आयु उसका क्या हो जाएगा, पत्नी की आयु 65 साल। यहाँ तक समझ गए, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है, ठीक है। अब बात करते हैं हम कि बोला गया इन तीनों की औसत आयु 58 है, यानी तीनों की औसत आयु यदि 58 है मेरे दोस्त, तो तीनों के आयु का योग क्या हो जाएगा। तीनों के आयु का योग क्या हो जाएगा, तो सिंपल आप लोग बता सकते हैं, जितनी औसत आयु है और जितने की औसत आयु है उससे गुना कर दीजिएगा तो तीनों का योग निकल आ जाएगा, आयु का योग निकल के चलाएगा। तो क्या आ जाएगा, 8 या 24, 2 और 5 या 15, 2 17, यानी कि 174 साल तीनों का योग निकल के आ गया, ठीक है। 174 साल तीनों का योग निकल के आ गया। लेकिन योग है कितना, एक है एक्स साल का, एक है एक्स प्लस 25 साल का, और एक है 65 साल का। यानी इसको योग कीजिएगा तो 174 आ जाएगा आपका। यही ना कहने का साफ साफ मतलब है कि इसको योग आप यदि करते हैं मेरे दोस्त तो 174 के बराबर आना चाहिए। क्या ये 174 के बराबर आ रहा है, देख लेते हैं। एक एक्स एक्स, 2x प्लस 5 5 जीरो हो गया, 6 2 8 90 हो गया, यानी 174, ठीक है। तो 2x बराबर 90 यदि आप इधर माइनस कर देते हैं तो ये 4 हो जाएगा, तो ये 8 हो जाएगा ना 84, हो जाएगा ना 84। तो x का वैल्यू क्या निकला, 42। यानी x का वैल्यू यदि आप इस जगह पुट कर दीजिएगा मेरे दोस्त तो ये इसका वैल्यू 174 के बराबर आ जाएगा, समझ गए। तो यानी x का वैल्यू क्या निकला आपके पास, 42। तो x आप किसे माने थे, पुत्र का ही तो माने थे, पुत्र की आयु 42 साल इज करेक्ट आंसर, ऑप्शन नंबर बी, समझ गए, ठीक है। कुछ ऐसे सवाल में था नहीं, बिल्कुल ही इजी प्रश्न थे। चलते हैं 11 नंबर प्रश्न की ओर, ठीक है। ये भी आंकड़े जो दिए गए हैं मेरे दोस्त, माध्य माध्यिका बहुलक से एक प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। तो माध्य माध्यिका बहुलक से जो भी इसके फार्मूले हैं, 3 फार्मूला, खास करके 3 फार्मूला ऐसा है जो कि आपको याद रखना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले चलते हैं, माध्य जो है 28.5 है, माध्यिका 32 दिया गया है, और सूत्र करके आपको बहुलक पता करना है, ठीक है। तो बार बार हम आपको बताते हैं कि बहुलक एक फार्मूला कम से कम आप याद रखें। बहुलक बराबर क्या हो जाता है, 3 माध्यिका -2 माध्य, अरे यही हो जाता है ना, 3 माध्यिका -2 माध्य, ठीक है। कम से कम ये फॉर्मूला आपको याद रखना होगा, ठीक है। बहुलक निकालना है तो बहुलक को हम x मान लेते हैं। माध्यिका कितना है, तो माध्यिका 32 है, 32 लिख देते हैं। माध्य कितना दिया गया है, 28.5 दिया गया है, ठीक है। तो इसी प्रकार x बराबर ये तो 64, सॉरी ये 6 हो गया, ये 96 हो जाएगा ना, 3 दूनी 6 3 3 9, अब माइनस 28 दूनी 56, यानी ये 57 हो जाएगा। तो x बराबर क्या हो जाएगा आपके पास, तो x बराबर यहाँ से 96 जाएगा तो 9 हो जाएगा, 9 7 16 यानी 39, ठीक है। यानी कि x बराबर 39। तो x आप किसे माने थे, बहुलक तो को भी माने थे, तो बहुलक आपका 39 इज करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ मत करना, एक फार्मूले को कम से कम, तीनों फार्मूला याद नहीं रख सकते हैं तो एक फार्मूले को आप याद रख सकते हैं, बहुलक बराबर 3 माध्यिका -2, ठीक है। इसके द्वारा आपका उत्तर दिया जा सकता है, समझ गए। चलते हैं 12 नंबर प्रश्न की ओर। 12 नंबर प्रश्न आप लोग के लिए है, आप लोग इसका HW देख लीजिएगा, बना के कर दीजिएगा। बाकी बात कल जो फर्स्ट जो प्रश्न आएगा HW का पहला प्रश्न दिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग इसको सॉल्व करके उत्तर जरूर दीजिएगा, ठीक है। जितना प्रश्न आपको लग रहा है उतना है नहीं मेरे दोस्त, इसका जो आंसर है 1 नंबर आंसर है, और एक ट्रिक्स के साथ आप लोग का बन जाएगा।
तो अगले सेशन में, सबसे पहले सेशन में ये प्रश्न आप लोग को कराऊंगा। तो आप लोग के लिए सबसे पहले इस प्रश्न में मेहनत कीजिए और इसके बाद उत्तर जो आता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, ठीक है। चलते हैं 13 नंबर प्रश्न की ओर। 13 नंबर प्रश्न में बोले जा रहा है रूट अंडर 9 है, माइनस है, तो सिंपली रूट अंडर 9 तो 3 का हो जाता है, तो ये 3 हो जाएगा, 3 इसमें जाएगा तो 16 हो जाएगा, तो यानी रूट अंडर है तो ये 4 हो जाएगा, फिर 4 इसमें यदि ऐड करेंगे तो ये 25 हो जाएगा, तो ये 5 आ जाएगा रूट अंडर में। यदि इसमें 5 माइनस कीजिएगा तो ये 36 आ जाएगा रूट अंडर में, तो 6 आ जाएगा, 6 इसमें जोड़िएगा 81 हो जाएगा, तो रूट अंडर 81 किसके बराबर होता है, 9 के बराबर होता है, 9 इज करेक्ट आंसर। समझ गए, पेन उठाने की आवश्यकता नहीं है, डायरेक्ट इस इजी वे इधर से आप कर सकते हैं सॉल्व, ठीक है। 14 नंबर प्रश्न को कीजिएगा मेरे दोस्त, मस्त प्रश्न है ये, VVI पॉइंट है ये प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। औसत से हालांकि पूछा जाता है और औसत से बहुत इजीली ही प्रश्न पूछे जाते हैं, लेकिन ये प्रश्न थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड कर दिए गए हैं, लगभग में आंसर है, ठीक है, और दशमलव में है, तो इसका उत्तर आप लोग को देना है, ठीक। बोला जा रहा था कि अमिता एक निश्चित दूरी 50 किलोमीटर प्रति घंटे चाल से और दूसरी दूरी इसके दुगुने दूरी जो है, जो कि पहले दूरी चला होगा, इसके दुगुने दूरी 60 किलोमीटर प्रति घंटा चाल से तय करती है, और फिर उसी रास्ते से शुरुआती बिंदु पर वापस आती है, तो वापस जो आए इसका पूरा औसत चाल 45 किलोमीटर पर घंटा आ गया, ठीक है। तो वापस आते समय इसका चाल क्या था किलोमीटर पर घंटा में, ये आपको बताना होगा, समझ गए। तो सबसे पहले आपको ये ज्ञात रहना चाहिए कि औसत चाल क्या हो जाता है। तो औसत चाल यदि दूरी और समान हो तो औसत चाल कुल दूरी और बेटे कुल समय, कुल दूरी बेटे कुल समय, ठीक है। तो औसत चाल आपके पास क्या निकल के आया था मेरे दोस्त, औसत चाल तो ऑलरेडी 45 दिया गया है, कुल दूरी कितनी है, यानी पहली दूरी ये x तय किया, फिर दूसरी दूरी दुगुनी दूरी यानी कि 2x, ठीक है। तो यानी एक x गया, यानी कि x किलोमीटर 50 किलोमीटर प्रति घंटा से गया ना, फिर इसका दुगुनी दूरी यानी 2x दूरी 60 किलोमीटर प्रति घंटा से गया, फिर रिटर्निंग भी आ रहा है ना, तो टोटल दूरी ऐड कीजिएगा मेरे दोस्त, तो रिटर्निंग आएगा तो कितना दूरी हो जाएगा, 2x गया और ax 3x, तो रिटर्निंग में भी 3x दूरी करेगा, यानी कि कुल दूरी जो आ जाएगा मेरे भाई आपका, कुल दूरी जो आ जाएगा वो 6x आ जाएगा, समझ गए। तो कुल दूरी कितनी है, 6x बेटे, ठीक है। अब समय कितना लगा, समय क्या होता है, दूरी बटे चाल, अरे यही होता है ना दूरी बटे चाल। तो पहला दूरी कितना था, x कितने चाल से जा रहा था, 50 किलोमीटर, तो 50, दूसरी दूरी कितना था, तो 2x कितने चाल से जा रहा था, तो 60 किलोमीटर, तीसरी दूरी कितना था, 3x कितने चाल से जा रहा था, यही तो हमको निकालना है, अरे यही तो हमको निकालना है ना। तो यहाँ पे चाहे तो आप y मान के या x मान के भी इसको निकाल सकते हैं, या तो आप चाहे तो ये जो दूरी दिया होगा, ये जो चाल दिया होगा मेरे दोस्त, तो यही तो चाल दिया होगा यहाँ पे ना, तो क्यों ना ऑप्शन से हम उठा के इस जगह रखें, तो 45 का वैल्यू बराबर आ जाए। यदि मान के चलिए मेरे दोस्त कि उधर से आने का चाल तो ऑलरेडी ऑप्शंस में दिया गया है आपको, यदि इस चाल को यहाँ हम डिनोट करें तो ये 45 के बराबर आ जाना चाहिए, यदि 45 के बराबर आ गया तो समझ गए हम सही आंसर, ठीक है। तो सबसे पहले नीचे की ओर से चलते हैं, हम 40 लेते हैं, क्या 40 रखने पे यहाँ आ जाएगा, क्या 40 रखने पे 45 का वैल्यू के बराबर आएगा ही, देख लेते हैं एक बार। तो इसका एलसीएम क्या हो जाएगा, तो एलसीएम वही होता है जो बड़ी संख्या जो सब तीनों से विभाज्य हो जाए, क्या 60 इसमें बड़ी है, 60 तीनों से विभाज्य नहीं, तो इसका दुगुना कीजिए 120 नहीं, तीन गुना कीजिए 180 नहीं, चार गुना 24 नहीं, पाँच गुना 300, क्या 300 होगा ना, अरे क्या 300 बोलते नहीं, 300 होगा जी, नहीं होगा। 40 को आप लोग इग्नोर कीजिएगा, ठीक है, इतना जाते जाते आप लोग इग्नोर कीजिएगा, दूसरा ऑप्शन को पकड़िएगा। तो दूसरा ऑप्शन 37.5 चलते हैं हम, 37.5 यानी 75/2, 75/2 यानी कि 75 और ऊपर में हम 6x लिख देते हैं, ठीक है। तो इसका एलसीएम आपको लेना होगा, तो क्या इसका एलसीएम सबसे तो बड़ा 75 है ना, 75 है, तो इसका एलसीएम क्या 75 होगा, जी नहीं, 75 दूनी 150, क्या 150 एलसीएम इसका होगा, जी नहीं, 150 ने 75 तैयार नहीं होगा क्योंकि 0 0 है, 4 बार करते हैं तो 300 आ जाएगा ना, 4 बार में 75 चौके 300, तो 300 में ये क्या चला जाएगा, तो 5 छके 30, 6 बार में, तो यानी 6x प्लस 5 बार में, तो 5 दूनी 10x प्लस ये 4 बार में जाएगा ना, 4 बार में 6 चौक 24x, ठीक है, यहाँ तक समझ गए। तो यानी ये 45x 45 के बराबर हो जाएगा बेटे, 6x हो जाएगा, तो यानी 45 बराबर ये कितना ऐड करके कितना हो जाएगा आपके पास, बताइएगा, ये ऐड करके कितना हो जाएगा, 10 6 16 और 16 ऐड कीजिएगा कितना हो जाएगा, 40x, अरे हो जाएगा ना 40x, तो यानी 6x यानी कुल दूरी, और 40x और 300 नीचे था तो ऊपर 300 गुना हो जाएगा, समझ गए। तो ये जीरो से ये जीरो चला गया, यहाँ से 2 चला गया, यहाँ 2 से ये 3 चला गया, x ये चला गया, 2 से यहाँ 15 चला गया, 15 दिया 45, ये सेटिस्फाई हो रहा है, 45 बराबर 45, यानी कि जो भी आप ऑप्शन रखे थे वो आपका करेक्ट आंसर है, तो ऑप्शन नंबर 3 इज राइट आंसर, समझ गए। इस प्रकार आप इसको उत्तर कर सकते हैं, या तो आप चाहे तो इस जगह वीडियो भी पुट करके आप इसका आंसर, थोड़ा सा लेंदी चले जाएगा, कोई बात नहीं है, डायरेक्ट ऑप्शन से भी आप लोग कर सकते थे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलते हैं आगे की ओर।
और ऑप्शन से करने का मतलब यही है कि कितना भी कॉम्प्लिकेटेड सवाल होगा मेरे दोस्त, ऑप्शन से चुटकी में आप लोग कर सकते हैं। सिर्फ ऑप्शन से आपको ये ज्ञात करना होगा कि आपको प्रूव्ड होना चाहिए कि 45 किलोमीटर प्रति घंटा औसत चाल था, तो ये इसके बराबर आना चाहिए, तो समझ जाएंगे कि ये जो चाल से आया ये सेटिस्फाई कर रहा है। समझ गए आप लोग? ठीक है, चलते हैं 15 नंबर प्रश्न की ओर। 15 नंबर प्रश्न को देखिएगा। बोला जा रहा था 9.5% प्रति वर्ष दर से 4.2/5 वर्षों के लिए एक निश्चित राशि पर साधारण ब्याज 3,553 रुपये है। यदि राशि पर साधारण ब्याज की दर 8.4% प्रति वर्ष की ब्याज दर से 7.5 वर्षों के लिए राशि कितनी दे? ठीक है, सिंपल क्या करने का मतलब है कि भाई मेरे पास आपके पास सिंपल इंटरेस्ट निकालना है। सिंपल इंटरेस्ट में क्या है, रेट दिया गया है आपके पास कितना है 9.5%, टाइम भी दिया गया है कितना है 22/5 साल, यही है ना 22/5 साल। तो यदि इस पे आप कोई भी धन लगाइएगा इस रेट पे और इतना टाइम के लिए, तो उसका साधारण ब्याज जो हो जाता है इतना रुपया हो जाता है। तो साधारण ब्याज क्या हो जाता है? अरे साधारण ब्याज क्या हो जाता है? अरे टाइम, रेट और टाइम का गुणनफल भी तो होता है साधारण ब्याज, यानी कि 95/10% अब गुना 22/5। ठीक है, इसके बराबर किसके बराबर है? 3553। अरे इसी के तो बराबर है। सिंपल इंटरेस्ट क्या होता है? राइट और रेट और टाइम का गुणनफल ही तो होता है, तो यानी कि ये दोनों गुना कीजिएगा तो इसके बराबर आ जाना चाहिए। इसको आना चाहिए या नहीं आना चाहिए? जी 100% आना चाहिए। तो यदि आप इसको घटाते हैं मेरे दोस्त यहाँ से, तो ये कितनी बार में जाएगा? आप लोग यहाँ 5 से घटा दीजिए इसको, 19×5 = 95। ठीक है, तो आप इसको एक काम कीजिए, 11×2 = 22। ठीक है, 11×3 = 33, 33, 11×2 = 22, 11×3 = 33। ठीक है, फिर 2 से यदि आप उड़ाना चाहते हैं, ठीक है, तो यदि 19×2 = 38 से भी ये जा सकता है ना, तो एक काम कीजिए आप इसको 19 से उड़ाइए। यदि 19 से हम उड़ाते हैं मेरे दोस्त, 19 से उड़ाते हैं, तो 19 का 19, यदि 19 इसमें माइनस चले जाएगा तो कितना बचेगा? 9×3 = 12 होगा ना, 9×3 = 12, 19, 133। ठीक है, समझ गए? 2 से ये 5 आ जाएगा, यानी सिंपल इसका जो मूलधन जो आ जाएगा मेरे दोस्त, मूलधन क्या आ गया आपके पास? तो मूलधन आ जाएगा 17×5=8500, यही तो आपका मूलधन है। ठीक है, तो 100 डबल जीरो कहाँ से आया? अरे 100%, ये 95% तो उड़ा के यहाँ 100 तो नहीं लिखे थे, इसको उड़ा के 100 लीजिएगा तो 8500 तो मूलधन आ ही जाएगा ना, आ जाएगा ना। ठीक, अब बोला जा रहा है कि मूलधन आपके पास निकल चुका है। अरे मूलधन आपके पास निकल चुका है कितना? 8500। अब इसका जो है आप 8.4 की दर से, यानी कि 84, यहाँ 1000 लिख सकते हैं, दशमलव उड़ेगा 0 और परसेंटेज का 100, और 15/2 साल में कितना सिंपल इंटरेस्ट हुआ यहाँ से मेरा निकल जाएगा, क्योंकि हम जानते हैं रेट और टाइम का गुणनफल सिंपल इंटरेस्ट का निर्माण करेगा ये। तो यहाँ से डबल जीरो डबल जीरो ये उड़ गया ना, डबल जीरो डबल जीरो। ठीक है, उड़ा दिए हम। फिर अब यहाँ से कितना जाएगा? 5×2 = 10, 5 से ये 17 चले जाएगा, 2×2 = 4, 4 से ये क्या चले जाएगा? 4×2 = 8, 4×1 = 4। ठीक है, यानी 17×15, यही तो आपका ब्याज हो जाएगा 8.4%, 7.5 साल के लिए, होगा ना होगा? ठीक है, तो यदि आप इसको गुना करते हैं तो 15×1 = 15, 1, 15×2 = 30 है, 1 31 है ना, अब गुना 17, तो ये क्या होगा? 17×5 = 85, 5 8, और 17×17 = 8, 25 का 5 हाथ में 2, 51 2 53। ठीक है, यानी 5355 इसका मेरे भाई सिंपल इंटरेस्ट निकल के चले आया, यानी कि 8.4% और 7.5 साल के लिए सिंपल इंटरेस्ट कितना निकल के आया? 5353। क्या सिंपल इंटरेस्ट पूछा जा रहा है? जी नहीं, मिश्र धन पूछा जा रहा है। कितना दे होगा, कितना वो लौटा के देगा? मूलधन कितना था? 8500, इंटरेस्ट कितना आया? 5355, तो यही तो जोड़ के मिश्र धन प्राप्त होता है, तो यानी यहाँ 55 हो जाएगा, यहाँ 8 हो जाएगा, 8 5 13 हो जाएगा, यानी 13,855 इज करेक्ट आंसर। 13,855 इज करेक्ट आंसर, ऑप्शन नंबर 20। समझ गए? अरे समझ गए, ये हमने यहाँ पे ऐसे ही करके लिखा था मेरे दोस्त, इस पे ध्यान नहीं दीजिए। हम सिंपल यहाँ पे कुछ नहीं किए, सिंपल रेट और टाइम का गुणनफल हम जानते हैं, सिंपल इंटरेस्ट दिया गया था। सिंपल इंटरेस्ट क्या होता है? सिंपल इंटरेस्ट रेट और टाइम का गुणनफल हो जाता है, तो यही तो हम किए। सिंपल इंटरेस्ट बराबर सिंपल इंटरेस्ट मेरा यहाँ पे आ गया, रेट टाइम का गुणनफल कर दिया, यहाँ से मेरा मूलधन निकल के चला आया। अब जब मूलधन निकल के चला आया तो इतना परसेंट और इतना दर पे इजिली निकाल सकते थे इसका इंटरेस्ट कितना होगा, लेकिन मिश्र धन पूछ रहा था, तो दोनों को मूलधन और ब्याज जोड़ देने के बाद मिश्र धन का निर्माण करता है। ठीक है, चलते हैं 16 नंबर प्रश्न की ओर। बिल्कुल मस्त प्रश्न है ये मेरे दोस्त, एकदम इजी प्रश्न है, इसको पे पेन की उठाने की आवश्यकता नहीं था, सिर्फ एक नियम आपको फॉलो करना था, याद रहना चाहिए था। ठीक है, क्या बोला जा रहा है कि ए बी सी डी एक चतुर्भुज है जिसमें ए बी समांतर है डीसी का, और ई एफ क्रमशः विकर्ण ए सी और बी डी के मध्य बिंदु है। ए बी दिया गया है, ये सब वैल्यू दिया गया है। ठीक है, यानी कहने का मतलब है ए बी सी, जैसे ये समांतर चतुर्भुज हम बना लेते हैं। ठीक है, इसको हम ए मान लेते हैं, इसको हम बी मान लेते हैं, इसको सी मान लेते हैं, इसको डी मान लेते हैं। क्यों मान लेते हैं? क्योंकि साफ साफ बोला गया ए बी और सी डी के पैरेलल।
ठीक है, यानी कि समांतर है। ठीक, बोला जा रहा है इसमें AC और BD के मध्य बिंदु विकर्ण है EF, यानी कि AC विकर्ण तो यही होगा ना, दोनों कोणों का निर्माण विकर्ण तो यही होगा ना, कि यानी विकर्ण के बीच में E और F क्रमशः EC BD के मध्य बिंदु हैं, यानी कि ये बिंदु आप पकड़ लीजिएगा मेरे दोस्त, तो ये आपका E हो जाएगा, ये आपका F हो जाएगा। समझ गए, यहाँ पे यही तो मध्य बिंदु है ना, दो मध्य बिंदु। ठीक है, EF है। यदि AB 28 है, ये AB 28 दिया गया है, BC 15 है, BC ये 15 दिया गया है, DC 40 है, ये आपका 40 दिया गया है, और AD 9 है, ये आपका 9 दिया गया है। तो EF की लंबाई सेंटीमीटर में क्या होगा आपको बताना। कौन EF, यानी ये EF बीच वाला, समझ में आ रहा है, ये बीच वाला की लंबाई क्या होगा ये आपको बताना। तो इसका लंबाई क्या हो जाता है, अरे इसका लंबाई क्या हो जाता है, इसका लंबाई क्या हो जाएगा। समलंब चतुर्भुज में आप लोग पढ़े होंगे कि दोनों भुजा जो समांतर भुजाएं हैं, समांतर भुजाएं का अंतर, समांतर भुजाएं का अंतर का जो आधा होता है ये इसका निर्माण करता है, यानी कि समांतर भुजाएं का अंतर क्या हो जाएगा, यानी AB माइनस BC जो भी अंतर होगा इसे 2 से डिवाइड करना होगा, ये बीच वाला का निर्माण कर लेगा। यानी 28 सॉरी बड़ा संख्या 40 है ना, तो CD 40 माइनस CD माइनस AB हो जाएगा ना, तो 40 माइनस 28 है बेटे 2, तो यहाँ से क्या हो जाएगा 12 हो जाएगा ना, 12/2 यानी 6, यानी EF की जो लंबाई होगा मेरे दोस्त, ये EF का लंबाई हो जाएगा, EF बराबर, ठीक है, तो EF का जो लंबाई हो जाएगा 6 सेंटीमीटर। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तो ये तो आप लोग को समझाने के लिए हम बता दिए गए हैं, बाकी बात इस तरह प्रश्न आए तो आप लोग सिंपल जान सके, यदि एक समलंब चतुर्भुज में कि दोनों समांतर भुजाएं का अंतर से 2 से डिवाइड देंगे तो ये मध्य बिंदु जो निकलता है ये मध्य बिंदु का निर्माण कर लेगा। समझ गए, ये प्रश्न पूछे गए हैं NTPC में भी, ग्रेजुएट लेवल में जून जो हुए थे 7 या 9 जून को एग्जाम हुए तो उसमें भी प्रश्न देखने को मिले थे। ठीक है, इसमें भी सेम टू सेम प्रश्न पूछा गया, सिर्फ ये डाटा चेक था। इसीलिए हम आपको बोलते हैं कि PYP क्वेश्चंस लगाने से फायदा बहुत है ना। फायदा क्या है कि ये प्रश्न बार बार पूछे जा रहे हैं और इसी प्रकार प्रश्न पूछे जाए, समझ गए। तो इसमें जितना हो सके आप लोग सेट मारिए और जितना प्रैक्टिस हो सके मारिए, बहुत ही समय कम बचा है। ठीक है, चलते हैं 17 नंबर प्रश्न की ओर। इसका मान निकालना क्या होगा, इसका मान बहुत ईजी है। क्या मान निकालना होगा, 84। ठीक है, 84 माइनस इसको भाग दीजिएगा 2, 3 दूनी 6 और प्लस 7। ठीक है, तो यानी कि 7 4 11 में 6 चला जाएगा, कुछ भी संख्या होगा तो इकाई डिजिट पे जो भी आएगा मेरे दोस्त 5 आएगा, तो 5 एक ही इकाई डिजिट पे, 3 इज करेक्ट आंसर। ठीक है, 18 नंबर को देखते हैं। एक व्यक्ति ने 4% हानि पर एक शर्ट को 960 रुपया में बेची और एक स्वेटर को 20% के लाभ पर 840 रुपया में बेचा, तो इसका निम्न लाभ और हानि ज्ञात करें रुपया में। समझ गए, यहाँ पे यदि यहाँ मेरा परसेंटेज में लाभ या हानि पूछता तो मेरा रुपया का कोई काम नहीं रहता, यहाँ हम डायरेक्ट परसेंटेज के तौर पर निकाल सकते थे। लेकिन क्या पूछा जा रहा है, ये सिर्फ रुपया में कितना परसेंट फायदा हुआ, कितना रुपया में फायदा हुआ मेरा, तो रुपया में यदि फायदा निकालना है तो रुपया को लेके चलना होगा, जिससे प्रीवियस क्वेश्चन में हम कराए थे शायद, उसमें कराए थे। लेकिन उसमें क्या पूछा जा रहा था, परसेंटेज पूछा जा रहा था ना, लेकिन इसमें परसेंटेज नहीं पूछा जा रहा है, इसमें रुपया का खेला पूछा जा रहा है, तो रुपया में रुपया निकालना पड़ेगा। ठीक है, जैसे 960 रुपया में आप बेचे, कोई भी वस्तु 960 रुपया में बेचे, ठीक है, आप 100% मूलधन को तो मान सकते हैं ना मेरे दोस्त। अरे कोई भी इसका जो भी क्रय मूल्य होगा उसको तो 100% मान सकते हैं ना, सीपी को 100% मान सकते हैं ना आप, क्योंकि मानते हैं हमेशा। तो सीपी यदि आप 100% मानते हैं तो इसमें यदि 4% हानि हो जा रहा है तो क्या मैं बोल सकता हूँ कि 96% का वैल्यू 960 के बराबर हो जाएगा। क्या आप बोल सकते हैं कि 96% का वैल्यू 960 के बराबर हो जाएगा, नहीं समझे। जैसे बताते हैं मेरे तो 4% हानि पे तो बेचे 960 रुपया में, यानी 4% हानि हुआ, 960 रुपये में कोई वस्तु बेचे तो हमको 4% का हानि हो गया, यानी कि 100% यदि हम सीपी को माने यानी कि 96% का वैल्यू 960 होगा, 4% तो हानि चला गया। ठीक है, तो यानी 100% तो हम सीपी को माने थे, यानी क्रय मूल्य को माने थे, तो 100% क्या हो जाएगा 1000 रुपया। ठीक है, यानी 1000 रुपया वस्तु को यदि आप 960 रुपया में बेचिएगा तो आपको ऑटोमेटिक 4% हानि होगा। ठीक है, ये आप करके देख लीजिएगा। ठीक है, ये तो हानि का निकल गया क्रय मूल्य, ये तो हानि का जो वस्तु आप बेचे शर्ट को बेचे, ये शर्ट का क्रय मूल्य निकल गया। ठीक है, अब इसी प्रकार बोला जा रहा है कि 20% लाभ पे 840 रुपया में स्वेटर बेचा। यदि 100% मेरे पास क्रय मूल्य है तो 20% लाभ पर बेचेंगे तो क्या 120% पर बेचना होगा हमको। ठीक है, 120% पर बेचना होगा तो कितना में बेचा ये 120% पे लाभ पे, तो 840 रुपये में बेचा। तो 100% हमेशा क्रय मूल्य का निर्माण करता है, क्रय मूल्य क्या होगा तो बरसते 84 यानी 700 रुपया। समझ गए, यानी कि एक स्वेटर का जो है मेरे दोस्त, एक स्वेटर का क्रय मूल्य ये हो गया और एक शर्ट का क्रय मूल्य ये। ठीक है, अब इसमें हमको लाभ पूछना था, हमको क्रय मूल्य क्या आया, क्रय मूल्य में कितना खर्चा हुआ मेरा दोस्त, क्रय मूल्य में कितना, यानी 1000 रुपया शर्ट का और 700 रुपया स्वेटर का, यानी कि 1700 रुपया में तो हम खरीदे थे। ठीक है, और बेचे कितना में,
टोटल मिला के बेचे कितना में, एगो बेचे 960 रुपया में और एगो बेचे 840 रुपया में, तो यानी कितना हो गया, यानी 1800 रुपया में हमको बिक्री हो गया। ठीक है, आप 1700 रुपया में कोई वस्तु को खरीदे, 1800 रुपया में बेचे, क्या आप बता नहीं सकते हैं, 100 रुपया आपका लाभ हो गया, यानी 100 रुपया आपका प्रॉफिट हो जाएगा। 100 रुपया प्रॉफिट इज करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, समझ गए। तो सिंपली यहाँ से कर सकते थे आप लोग, आप लिख के यहाँ पे बताना पड़ रहा है आप लोग के लिए। ठीक है, बाकी बात इजीली भी कर सकते हैं कि 96% का वैल्यू यानी कि 1060 का हो गया क्रय मूल्य, और इसका यदि 120 बरसते 84 यानी 700 हो गया, 1700 हो गया, ये दोनों को एक करके माइनस कर देना था, आंसर आप लोग का आ जाता। समझ गए। ठीक है, चलते हैं 19 नंबर प्रश्न की ओर, देख लेते हैं 19 नंबर प्रश्न। ये भी प्रश्न पूछे गए हैं ग्रुप डी में। ठीक है, एक व्यक्ति को 150 किलोमीटर चलना था, 150 किलोमीटर दूरी चलना था, और इसके लिए समय निर्धारित 12 घंटा किया गया। समझ गए, इसके लिए समय निर्धारित आपका दोस्त 12 घंटा किया गया था। ठीक है, बोला गया कि इस ये जो दूरी जो चला कोई भी व्यक्ति, इस दूरी का 2/3 भाग 5/8 समय में तय करता है, यानी कि इस दूरी का 2/3, इसका 2/3 कितना हो जाएगा, अरे इसका 2/3 क्या हो जाएगा, 100 तो ही होगा, अरे 100 तो ही होगा कुल दूरी, इसका 2/3 यानी 100 दूरी तय करने में, 100 किलोमीटर दूरी तय करने में इसको कितना समय लग रहा है, टोटल समय का 5/8 लग रहा है, यानी टोटल समय 12 था आपका, इसका 5/8 कीजिएगा तो 4 दूनी 8 हो जाएगा, 4×3 = 12 होगा, यानी कि 7.5 घंटे। ठीक है, यानी कि 100 किलो प्रथम 100 किलोमीटर जो चलेगा 7.5 घंटे में चलेगा, तो शेष दूरी क्या बचा आपका, अरे शेष दूरी क्या बच गया आपके पास मेरे दोस्त, शेष दूरी 50 किलोमीटर तो ही बचा है। टोटल दूरी चलना था आपको 150 किलोमीटर, ऑलरेडी 100 किलोमीटर चल चुके हैं आप, तो 150 किलोमीटर तो चलना है। तो यही ये पूछा जा रहा है कि शेष दूरी को शेष समय में यदि आपको तय करना है तो कितने चाल होना चाहिए, कितना किलोमीटर प्रति घंटा होना चाहिए। ठीक है, तो यानी 50 किलोमीटर हमको और चलना है ना। ठीक है, समय आपके पास कितना बचा, टोटल 12 घंटा था और 7.5 घंटा आप चल चुके हैं ऑलरेडी, यानी कि 4 साढ़े 4 घंटे में आपको तय करना है ना, 4.5 घंटे में तय करना है ना आपको। ठीक है, 4.5 घंटे में, तो इसको दशमलव उड़ा के यहाँ कर लेना, तो चाल पूछा जा रहा है, तो चाल हम जानते हैं दूरी बटे समय, तो दूरी तो आपको 500 किलोमीटर और समय आपका 45 घंटा। ठीक है, 45 घंटा क्यों, क्योंकि दशमलव उड़ा के यहाँ पे हम लिखे हैं, तो 5×9 = 45, 5 से 1 हो जाएगा, तो 100/9 चाल हो जाएगा, तो यानी आप हिंदी बोल सकते हैं, तो 11.1 किलोमीटर पर आवर इसका चाल हो जाएगा, 2 नंबर इज करेक्ट आंसर। समझ गए, बहुत इजी प्रश्न थे, इसमें कुछ था नहीं, इतना किलोमीटर चला है, इतना किलोमीटर भी चला है, आपको शेष दूरी निकालना था, शेष दूरी इजीली आप निकाल सकते हैं। समझ गए। ठीक है, चलते हैं 20वां नंबर प्रश्न की ओर। ठीक है, 20 नंबर प्रश्न की ओर चलते हैं। ये प्रश्न को देखिएगा, बहुत ही मस्त प्रश्न है ये आप लोग के लिए, ये आप लोग कोशिश कीजिएगा कि बनाने का कितना जल्दी समय में ये आप बना सकें। समझ गए, तो चलते हैं, x² + y² का वैल्यू दिया -4x + 8y + 20 = 0 है, तो आपसे पूछा गया है x² + y² का वैल्यू क्या होगा, ये आपको बताना है। बता पाइएगा ना, तो बताइए, कमेंट सेक्शन में जवाब दीजिए जल्दी, है ना। तो इसको दो प्रक्रिया से भी आप लोग बना सकते हैं, एक कॉमन सेंस से भी बना सकते हैं, एक मेथड से भी बना सकते हैं। जैसे x² + y² का जो वैल्यू होगा, हम इतना जान लिए मेरे दोस्त कि x² + y² का जो वैल्यू होगा -4x + 8y + 20 के बराबर। क्यों बराबर होगा, क्योंकि इसके 4x के बराबर। क्यों बराबर होगा, क्योंकि बराबर यदि ये मेरे दोस्त नहीं होगा तो ये 0 का मान कैसे आएगा, क्योंकि x² + y² में तो इस संख्या को घटाया जा रहा है। समझ रहे हैं ना, समझ रहे हैं। तो यानी कि 20 इसमें जोड़ा गया है, 20 इसमें जोड़ा गया है, यानी कि इसका अंतर 20 होगा आपका, इसका योग x² + y² का योग 20 होगा, तब जाकर -0 के बराबर हो जाएगा। इजिली आप यहाँ पे 20 दे सकते थे। ठीक है, इजिली 20 दे सकते थे। ठीक है, एग्जाम सॉल्व में डायरेक्ट आ जाए तो इजिली आप 20 दे सकते हैं, क्योंकि 20 इसमें एक अलग फैक्टर बना रहा है। समझ गए ना। अब यदि इसमें आप चलते हैं, मेथड की ओर चलते हैं, तो आपको यहाँ से एक कॉमन आपको देखने को मिलेगा। क्या हम यहाँ बता सकते हैं कि x - 2 का क्या है, होल स्क्वायर इसमें आ रहा है क्या, x² - 2 का होल स्क्वायर आ रहा है क्या, कैसे आ रहा है, x² + y² -2ab यानी कि -4x। ठीक है, एक तो ये आ रहा है क्योंकि x² इसमें शामिल है, +4 भी शामिल है, तो हो सकता है +4 भी इसमें जोड़ा हो, -4x साफ साफ आ रहा है। ठीक है, दूसरा अब निकालना पड़ेगा y² + x। ठीक है, तो यानी कि x + 4 का यदि होल स्क्वायर हम करते हैं मेरे दोस्त, a² + b² + 2ab यानी कि 8x। ठीक है, तो यदि आप ये सबको जोड़िएगा ना मेरे दोस्त, तो यहाँ से सिंपल आपको नजर आ रहा होगा कि देखिए यहाँ पे y², सॉरी y है ना, ये y हो जाएगा और ये भी y। ठीक है, तो y², ठीक है, y²
प्लस 16 और 16 ये 16 और ये 4 जुड़ के 20 का निर्माण किया ना, और 8y 8y 8y। तो यहाँ से सिंपल आप लोग निकाल सकते हैं कि x बराबर 1 का वैल्यू 2 हो गया और y का बराबर 1 वैल्यू -4 आ गया। समझ गए, यहाँ से आप इजीली कर सकते हैं। थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाना था क्योंकि ये दो चीज का मिला के फैक्टर दिया गया था, x-2 का होल स्क्वायर, y+4 का होल स्क्वायर। समझ गए, तो यहाँ से यदि करते हैं तो 2 दूनी 4 और प्लस 4 चौके 16, यदि कि -4 पे यदि स्क्वायर पे होगा ना तो 4 चौके 16 ये प्लस में जाएगा क्योंकि ये सम है। ठीक है, यदि ये विषम रहता तो यहाँ माइनस हो जाता, 16 4 20। इस ऐसे भी दे सकते थे, बीज इज करेक्ट। समझ गए, तो बताइए प्रश्न कैसा लगा, आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। यदि अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। कमेंट सेक्शन में आपका जो भी प्रश्न है कमेंट सेक्शन में दे दीजिएगा, और 20 में कितना प्रश्न आप लोग का सही हुआ और कितना गलत हुआ ये सब जरूर बताइएगा। ये आप लोग के लिए ही है, आपको पता चल जाएगा कि मेरी तैयारी किस लेवल पे है। समझ गए, ठीक है। तो आप लोग यदि इसका पीडीएफ चाहते हैं या कोई भी जॉब का नोटिफिकेशन चाहते हैं तो आप लोग टेलीग्राम चैनल पे चले जाइएगा, वहाँ से डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे दिए हैं टेलीग्राम चैनल का। वहाँ पे लिंक पे ज्वाइन करके टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन करके जो भी पीडीएफ या नोटिफिकेशन पल पल के लिए जो हम वीडियो के रूप में नहीं ले आ पाते हैं मेरे दोस्त, कोई भी क्विक अपडेट के लिए, तो हम टेलीग्राम चैनल पर डाल देते हैं। तो वहाँ से ज्वाइन होकर आप लोग अपडेट एनी टाइम 24 घंटा अपडेट आप रह सकते हैं। ठीक है, तो सेशन कैसा लगा आप लोग जरूर बताइएगा, लाइक जरूर कर दीजिएगा जिससे पता चलेगा कि हाँ सेशन आप लोग को पसंद आ गया, और शेयर जरूर कर दीजिएगा जितने भी आपके जो भी तैयारी करने के बाद रिलेटिव हो या कोई दोस्त फ्रेंड हो जो मैथ में परेशानी हो रहा था आप लोग उसके पास शेयर कर दीजिएगा। अभी फिलहाल पीवाईपी ग्रुप डी के लिए चला जा रहा है, चैप्टर वाइज भी आपका बहुत जल्दी शुरू होगा, उसका प्रक्रिया जारी है। ठीक है, तो आप लोग मैथ्स मैजिक क्लासेस को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे क्लिक करके कर दीजिएगा, जिससे होगा कि कोई भी नोटिफिकेशन हो, चाहे वो क्लास के रूप में हो, चाहे पीडीएफ को, कोई भी आरआरबी का नोटिफिकेशन हो या स्टेट कुछ भी हो, ए टू जेड इन्फॉर्मेशन आपको मिलता रहेगा। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही मेरे दोस्त, धन्यवाद। मिलते हैं कोई नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद।